कलाहांडी जिला उत्तर बनखंड अंतर्गत केसिंगा रेंज रे विश्व परिवेश दिवस पालित हो जाइछि। अनुष्ठित कार्यक्रम रे मुख्य अतिथि भाव में एसीएफ संघमित्रा भई मुख्य अतिथि भाव में जोगदी वृक्षरोपण करथिले। हेले जनसाधारण परिवेश उपरे गुरुत्व देबा सह समस्ते प्रत्येक दिन वृक्षरोपण और परिवेश सुरक्षा उपरे दृष्टि देबार आवश्यकता रहिछि बोली मत व्यक्त करथिले उपस्थित अतिथि। तेबे एथिप्रति लोके प्रत्येक दिन गुरुत्व दे वृक्षरोपण करंतु एवं परिवेश को संतुलित रखिबा पई निवेदन करथिले उपस्थित अतिथि। आज हम 5 जून हमर प्रति वर्ष वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पालन कराइसी। तो आज हम ए पर्व रे आज हम हमर एनिमेटेड प्रेसिडेंट हमर स्कूल रो स्टूडेंट्स को डका हिछि। तबरे हम सेटा से हिसाब से नेके हम सेलिब्रेट करछु। हमर मीडिया बंधु भाई माने अछन। तबरे हम वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे लगी हम कंपटीशन ड्राइंग कंपटीशन भी करा हितला। एटा के वर्ल्ड एनवायरनमेंट के थीम नेगरी करा हितला ड्राइंग कंपटीशन ता संगे क्विज कंपटीशन भी रखा हितला। और तापर आम यार उपरे किसी आम जनइलु लोक मान कि से माने निश्चय जेहेतु आज परिस्थिति हुई आम मैंने देखुचु केते सांघातिक परिस्थिति आगे आगे आम देखी अंशुघात चली आसे सबुआड़े आमर केते जीवजंतु सब मरी होचन लोक मैंने भी बहुत आहत होचन। आज जिन परिस्थिति है ना एत गरम रोचे तो आम निश्चय कहमु कि समस्ते गुटे न गुटे गछ लगन आम परिवेश के सब हरा भरा करके रखुन जमती कि आगे आम मैंने भी कई असुविधा नहीं पड़मा। सेमती आम आज वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के सेलिब्रेट करके आसु। केसिंगारू बिरंची करवांक रिपोर्ट न्यूज टाइम ओडिशा।